अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माशाल्लाह मैं आया हूँ संदी गोट फार्म पर जो जुवापुरा में है और इनके ऑनर है वसीम भाई। तो हम वसीम भाई से बात करेंगे इसके लिए। वसीम भाई आप जरा आ जाए अपने बोर्ड के पास में। अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम अस्सलाम सुफियान भाई। वसीम भाई खैरियत से हो? बस अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह मैंने देखा आपके जानवर क्वालिटी में और बहुत अच्छा काम करो आप हाईपेड में और हैदराबादी में माशाल्लाह। तो आज कुछ देने का है आपको, तो आप वो बताएं क्या है देने में आज के लिए। दो हैदराबादी पटे, दो हैदराबादी मेल है जी और दो जमुनापारी हैदराबादी क्रॉस फीमेल है। सही है। तो ये कौन से बकरे का रिजल्ट रहेगा? ये एनटीआर गोल्ड का रिजल्ट है। एनटीआर गोल्ड माशाल्लाह, एनटीआर गोल्ड हर जगह पर अभी यही चल रहा है, बहुत फेमस हो चुका है माशाल्लाह वो आपका बकरा। लेकिन आपको ये बता दूं मैं कि ये वसीम भाई का ये नंबर है, आप इस पर कांटेक्ट करना, ठीक है। और वसीम भाई आप अपना एड्रेस दे दो खास करके। ये जुवापुरा में जी टीपी 85 रोड पे है, अंबर टावर के सामने, अंबर टावर के पास, सवेरा होटल के पास। सवेरा होटल के पास में सवेरा होटल आके कांटेक्ट करेगा, मैं जाके पिकअप कर लूँ। सही है, बिल्कुल सही कहा आपने। और आपकी टीम आई हुई है माशाल्लाह, आपके काफी दोस्त आए हुए, तो आप सभी को यहाँ पर शिरकत करेंगे। आ जाओ भाई आ जाओ। माशाल्लाह ये सारे बकरे पालने वाले लोग हैं और अच्छी लाइनों में काम करने वाले लोग हैं, और ये सब वसीम भाई के दोस्त हैं। और साथ में हमारे शाहिद भाई भी है। तो शाहिद भाई को तो आप सब जानते हो माशाल्लाह कि ये कौन है ना। तो शाहिद भाई आप जरा सभी का इंट्रोड्यूस कर दो, कौन क्या है। देखो भाई ये हमारे गुलाम भाई है जी, ये भी बहुत अच्छा शौक करते हैं, बकरियां हैदराबादी बकरियां ने लाते हैं और ट्रेडिंग भी करते हैं जी। और ये हमारे भाई सलीम भाई है जी, सलीम भाई को भी जुवापुरे में बहुत फेमस इंसान है जी। ये भी हैदराबादी हाईपेड का शौक करते हैं, बिल्कुल ठीक है। और ये हमारे जुनेद भाई अरब, जी, ये इनको भी सब जानते हैं माशाल्लाह। हस्ती है हमारी, बहुत जूनी जानी मानी हस्ती है ये। हाँ। ये हैदराबादी का यूँ समझ लो कि आज से 12-15 साल पहले जी गुजरात अहमदाबाद के अंदर हैदराबादी का शौक कराने वाले ये भाई है। अच्छा, हाँ ठीक है। 2007-2008 के अंदर सबसे पहले ये लेकर आए। हाँ। इन्होंने लोगों को हैदराबादी की पहचान इन्होंने कराई है। जी, ठीक है। ये हमारे असू चाचा आपकी चैनल के ऊपर फेमस हुए माशाल्लाह है ये भाई। असू चाचा को तो मेरे खुशी आ रही है चेहरे पे, देख लो। खतीजा गोट फार्म वाले असू चाचा है जी, इनको तो अभी सब लोग जानते हैं, अभी रिसेंटली वीडियो बनाए जी। और ये हमारे वसीम भाई है, वसीम भाई जिसके अभी फार्म की हम वीडियो बना रहे हैं, संदी गोट फार्म जी, ये उनके ऑनर है। सही है, ठीक है। और ये असू चाचा के लड़के शोएब भाई जी, ठीक है, इनको भी खतीजा गोट फार्म के नाम से सब जानते हैं, बहुत फेमस है, ये भी हमारे भाई, ठीक है। ये हमारे जाबिर भाई है, ये भी बहुत अच्छा शौक करते हैं हैदराबादी हाईपेड के अंदर जी। और ये हमारे भाई जिशान भाई है, जिशान भाई, ये भी शौक बहुत अच्छा, ये भी आप शौक करते हो, है ना। सही है। तो माशाल्लाह बहुत खुशी हुई कि एक ही जगह पर आप सभी को देखकर हकीकत में दिल खुश हो गया कि बकरे पालने वाले अगर सब साथ में रहते हैं तो एक मतलब ग्रुप बनता है। अच्छे जानवरों की आपले होती है, लेना बेचना, क्वालिटी जानवर बनाना सबका काम है। और मैंने एक बात कही थी असू चाचा, आपको पता हो मार्बल वाला गोट फार्म कि आने जाने से बकरों के साथ में बकरों के हिसाब से दोस्ती होती है लोगों की, है ना। तो आज सब जमा हुए, आप लोग इसलिए जमा हुए बकरेबाजी के हिसाब से जमा हुए। तो बकरेबाजी को अपने ये चाहते कि आगे लेकर जाए इंशाल्लाह, और अपने भी नाम करे, अहमदाबाद के भी जानवरों का नाम हो। ये दोस्ती तभी बनेगी कि जब बकरे वाले एक साथ बैठेंगे। आज आपने माशाल्लाह सभी को खाना खिलाया वसीम भाई ने, जज़ाकल्लाह खैर सभी के तरफ से मैं कह रहा हूँ, है ना। और बहुत अच्छी बात है। तो इसके बाद जो हम जो वीडियो बनाएंगे वो देने के लिए बनेगी, तो आप बने रहे, इंशाल्लाह आपको उसमें जो देने के जानवर रहेंगे वो देखने को मिलेंगे। आप सभी को अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज।